गाड़ी है टोयोटा की इनोवा, और गाड़ी का जो है तो ब्रेक मारने के बाद आवाज आ रहा है खरखर खरखर। जैसे ही ब्रेक के ऊपर से पैर हटाए तो आवाज बंद हो जाता है। तो हमने इसको डायग्नोज किया तो इसके ब्रेक पैड जो है तो पूरी तरीके से खत्म हो चुके हैं, और ब्रेक पैड के साथ ही साथ जो है तो डिस्क रूटर भी डैमेज हो गया है। ये प्रॉब्लम आता है कि सर्विसिंग के वक्त जो है तो ब्रेक पैड ना चेक करने का नतीजा ये। सर्विसिंग के टाइम अगर चेक करें ब्रेक पैड तो इस तरीके का प्रॉब्लम नहीं आता है। टाइम टू टाइम जो है तो ब्रेक पैड रिप्लेस हो जाते हैं। तब इसकी दोनों ही डिस्क रूटर और ब्रेक पैड को जो है तो रिप्लेस करना पड़ेगा, जब जाकर जो है तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये देखिए पुराना और नए में कितना डिफरेंट होता है ब्रेक पैड में। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।